पता है सबको? इसकी वजह से ये साउंड रिकॉर्ड होता है, मतलब आपने अभी तक जो आवाज़ सुनी थी इसमें जिसकी आवाज़ सुनी थी आप, तो ये किस तरह से आएगी ये? ये सारे ऑडियो रॉ ऑडियो, तो मतलब मैं डायरेक्टली यहाँ पे सुना रहा हूँ। अभी भी आपका ध्यान नहीं गया है, ये एक्चुअली 2 पैर का घोड़ा है, वो 4 पैर पे दौड़ रहा था। तो ये सारा विजुअल का कमाल है, हमारा सारा ध्यान जो विजुअल के ऊपर होता है, पर बैकग्राउंड में ये सारी आवाज़ें हम सुनते हैं, उसे एंजॉय करते हैं। सो ये तो मैंने कुछ एग्जाम्पल दिखा है आपको 2-4, पर ऐसे साउंड रिकॉर्ड करने के लिए एक बस स्टूडियो होना बहुत ज़रूरी है। जैसे डबिंग के स्टूडियो होते हैं, रिकॉर्डिंग के स्टूडियो होते हैं, वैसे फॉली के भी स्टूडियो होते हैं। तो स्टूडियो में इसकी रिकॉर्डिंग कैसे होती है देखेंगे एक शॉर्ट वीडियो के जरिए। एंड होप सो इफ बॉलीवुड होते कैसे और उसको फिल्म में यूज़ कैसे करते हैं आपको समझ में आया होगा और कुछ नया देखने को मिला होगा। थैंक यू सो मच।